में तकलीफ होना बहुत ही जरूरी है। हम लोग नहीं जानते तकलीफ को दुख होता है। तकलीफ नहीं होगा तो आप भगवान को याद नहीं करेगा, माता पिता को भी याद नहीं करेगा। इसलिए एक दिन का खुशी को साल भर में एक दिन खुशी बनाता है। लेबर डे के नाम में उनको भी झेल नहीं, अब सह नहीं सकता, देख नहीं सकता, ये दुख का बात है। जो लोग भी भाई बहन यहाँ आके आपका खुशी को बंद करने के लिए किया है, मैं उनको अनुरोध करता हूँ। और ये आपका ही भाई है, शायद आप नहीं जान के किया है, आपको प्रभु क्षमा करेगा। चांगलांग डिस्ट्रिक्ट में जीत के आना है, हम 1 लाख रुपए देगा। खुद का खाना भी भूल जाता है आदिवासी, ऐसा है ना। इसलिए मैं मिसेस को बोलता है, देखो आदिवासी लोग का शरीर को देखो, और हम बोले तुम्हारा खुद का शरीर देखो। और आदिवासी लोग हमको प्यार करता है, आपको भी प्यार करते हैं, तो मिलना जुलना है ना। तो एक साथ खड़ा होगा, एक हाथी जैसे लगेगा, एक चूहा जैसे लगेगा, मैचिंग नहीं होगा। सबके जोहार, सुनाई नहीं दिया? सबके जोहार। आपका जोहार ईटानगर नहीं, दिल्ली तक पहुंचना चाहिए। सबके जोहार। ठीक है। सबसे पहले तो मैं आज का ये जो मीटिंग का कमेटी का जितना भी ऑर्गेनाइजिंग कमेटी है, उसका प्रेसिडेंट से लेकर उसका टीम को दिल से नमस्कार करता हूँ और बधाई देता हूँ। क्योंकि साल में लेबर लोग एक दिन ऐसे इकट्ठा होता है अपना खुशी व्यक्त करने के लिए। साल भर पसीना निकाल कर काम करता है ना, लेकिन आज का दिन सब लोग मिल के आके आप लोग खुशी मनाता है, एक साथ खाना खाता है, एक दूसरे को दिखाई देता है। नहीं तो साल भर काम करना पड़ता है अपना अपना बागान में या अपना अपना काम में। तो इसलिए कमेटी को मेरा दिल से धन्यवाद देता हूँ और बधाई देता हूँ। साथ में जितना भी आदिवासी का या लीडर लोग है, यूथ ग्रुप है, सभी को, आप सबको भी मैं बधाई देता हूँ। क्योंकि आपका ये जो परिवार है, आपको मैं पुसला के नहीं बोल रहा हूँ, संसार में अगर कोई सच्चा लोग है, सच्चा समाज है तो आदिवासी है। बहुत सा सिंपल होता है, दिल खुला होता है, अंधेरा नहीं होता है, काला नहीं होता है। आदिवासी को लोग बोलता है कि काला है। हम भी पहले नहीं जाते समय में काला देखता था, लेकिन काला नहीं है। आदिवासी का लाल होता है, वो कभी भी बोरिंग नहीं होता है। देखते जाएगा सुंदर होते जाएगा, देखते जाएगा सुंदर होते जाएगा। अभी मैं मिसेस को भी बोल रहा था, आदिवासी लोग इतना सुंदर होता है, शुरू में आपको दिखाई नहीं देगा उसका सुंदरता को। जैसे जैसे करीब जाएगा ऐसे ऐसे सुंदर होता है, क्योंकि उनका दिल ही सुंदर होता है। किसी के लिए खराब सोच आदिवासी का दिल में नहीं होता है। अगर होता है तो सिर्फ काम करना है, लोगों को काम करके खिलाना है। खुद का खाना भी भूल जाता है आदिवासी, ऐसा है ना। इसलिए मैं मिसेस को बोलता है, देखो आदिवासी लोग का शरीर को देखो, और हम बोले तुम्हारा खुद का शरीर देखो, और आदिवासी लड़की लोग का शरीर को देखो। कितना सुंदर है ना। वैसे ये भी सुंदर है, लेकिन आदिवासी लड़की जैसा नहीं है। तो इसलिए हम मैडम को भी बोला थोड़ा सा कम खाया करो, क्योंकि आदिवासी लोग हमको प्यार करता है, आपको भी प्यार करता है, तो मिलना जुलना है ना। तो एक साथ खड़ा होगा, एक हाथी जैसे लगेगा, एक चूहा जैसे लगेगा, मैचिंग नहीं होगा। तो आज सुबह हमको भी बोला है कि सर आप थोड़ा मोटा हो गया, तो हम सोच में पड़ गया। अभी आदिवासी भाई का बीच में जाना है, श्री कमाई को कहीं थोड़ा सा मिलेगा, उसका अलावा तो सब पता है। तो हम भी सोचा एक्सरसाइज करेगा, लेकिन अभी एक्सरसाइज करने का समय नहीं है। तो इसलिए आज खुशी का दिन है। बहुत दिन 4 साल के बाद में आपके बीच में मैं आया हूँ, और आपने मुझे याद किया, इसलिए कमेटी को मैं दिल से फिर से मैं धन्यवाद देता हूँ। क्योंकि मैं आपसे दूर तो था, शरीर दूर से था, आत्मा से नहीं था, लेकिन आज आपने एक मौका दिया शरीर और आत्मा को लेकर आपका बीच में आने के लिए। इसलिए आपको हमको बनाने वाले उस प्रभु को भी मैं धन्यवाद देता हूँ। साथ में थोड़ा सा मेरा रिक्वेस्ट है आप सबको, या आमने सामने जितना भी भाई बहन लोग खड़ा है, थोड़ा सा ध्यान दे के सुनिए। सुनना बहुत अच्छा बात है, क्योंकि बार बार आपका बीच में मैं खड़ा होकर आपसे बातें करने नहीं सकता हूँ। तो आज मौका मिला है, तो मैं भी मौलन जैसे ही बात करेगा, लंबा बात नहीं करेगा, ज़्यादा 10 मिनट लेगा। इसलिए उमा को भी, कमेटी को भी रिक्वेस्ट करता हूँ, आप मत सोचो सर ज़्यादा लंबा बात करेगा, हम लंबा बात नहीं करेगा। मेरा कहना ये है
मैं सुबह आपका क्या था, कल क्या था मुझे मालूम नहीं है। यहाँ आने के बाद में मुझे मालूम हुआ है कि आप सबको आज आपका खुशी का दिन को उसको भी बंद, वो लोग जलने लगा, वो आप देखने नहीं सका। पूरा 12 महीना तो आप आदिवासी को तंग करता है, काम लगाता है। कम से कम आज का दिन तो खुशी बनाने देना है ना। आपका खुशी को भी देखने नहीं सकता कि कोई लोग, ये अच्छा बात नहीं है। यहाँ में शासन करने वाला जो भी है उनको मैं हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट करता हूँ, दाइन बोरदुमसा में जितना भी लोग हैं उन सबको प्यार करना, उन सबको शांति देना, उन सबको सुरक्षा देना आपका जिम्मेवारी है। हालांकि आप उसको जराना नहीं है, तंग नहीं करना है, आपको प्यार करना है। आदिवासी क्या मांगता है? प्यार ही तो मांगता है। आपका हम 5 साल आपने मुझे प्यार किया था, चेयर में बैठाया था, आपका बीच में मैंने काम किया है। ऐसा तो कुछ भी नहीं है जो आपको नहीं दे सकने वाला आपने मांगा। जो भी हमको मिला तो प्यार ही मांगा है। सार जोहार बोलता है, दिल से बोलता है, वो भी मुंह से नहीं, दिल से बोलता है। तो ऐसे समाज का लोगों को आप अगर उसका एक दिन का खुशी को साल भर में एक दिन खुशी बनाता है, तो ये मेरा एक बात है आपको बताने के लिए। फिर 2 बात है। आपका बीच में अभी मोनिल साहब भी बोला है, आपका बेटी लोग फुटबॉल खेल के आया है, जीत के 50,000 रुपया जीत के आया है चांगलांग डिस्ट्रिक्ट में। तो आप समझिए, अगर 10-12 आपका बेटी मिलकर अगर खेलकर 50,000 जीत सकता है, चांगलांग से आप 1 नंबर हो सकता है, तो आदिवासी आप लोग पूरा मिलने से आपको कौन रोक सकता है? आपका तरक्की को कौन रोक सकता है? आपका खुशी को कौन रख सकता है? इतना ताकत है। आपका यूथ प्रेसिडेंट भी बोला है, देखो ये आदिवासी का ताकत है। आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ आप लोग मिलके बैठना है, एक दूसरे को प्यार करना है। आप देखो आगे आगे क्या होता है, दुनिया आपका पीछे चलेगा। आप विश्वास कीजिए, ऐसे ही आप लोग हमेशा मिलके बैठिए। ऐसे तो आप लोग किसी को खराब करता नहीं है, लेकिन ऐसे मिलके बैठिए, एक दूसरे को देख के गले लगाइए, आप एक दूसरे को हंस के बात कीजिए, दुनिया आपका पीछे जाएगा। मैं यहाँ खड़ा हूँ जीता जागता, आपका खुशी को देख आपका पीछे पीछे मैं ईटानगर से दौड़ के आया हूँ। कितना पावर है आप समझ सकता है कि नहीं ना? तो इसलिए आज का बात आप लोग लेबर डे में ये तय कीजिए, हम लोग हमेशा ये दाइन बोरदुमसा में आदिवासी जितना भाई बहन है, परिवार है, आज के बाद हम लोग मिल के बैठेगा, समाज को मदद जैसे मदद करके आया है ऐसे मदद करके जाएगा, किसी को खराब नहीं सोचेगा। और ये दाइन बोरदुमसा का आदिवासी का समाज लोग जितना भी परिवार है, इंडिया में एक नमूना बने। आपको मालूम है ना, नहीं है अभी आज इंडिया अगर लोग आराम से चलता है तो सिर्फ आदिवासी के लिए है। हर जगह में आदिवासी है, सबका खेती को आदिवासी ही करता है, सबका बगान को आदिवासी ही करता है। ऐसा कौन सा काम है आदिवासी नहीं करता है? अगर आदिवासी ठान लेगा आज हम 1 महीना काम नहीं करेगा, इंडिया भूखा से मर जाएगा, आप उसको एकदम पक्का ले लीजिए। जैसे आपका दाइन बोरदुमसा नहीं है, यही में दूर का तो छोड़ दीजिए, यहाँ आप बात कीजिए। अगर आप 1 महीना काम नहीं करेगा, आपका ये चाय बगान चलेगा क्या? नहीं चलेगा। तो इसलिए जब आपका मोलिन भाई ने बोला है, आपका हजरा कम था, कामिल साहब का समय में उठाया बोला है, ये सही था। भले कुछ समय में भी हम ये उमा भाई बैठा है, हम लोग किया था, हम लोग को भी बहुत बदनाम किया था। अरे ये एमएलए आया है, हम लोग को मारने के लिए आया बोला, ऐसा तो नहीं था। मालिक लोग वो आपको मार रहा था, हम बोला थोड़ा सा आप प्यार दे दो। हम लोग बहुत रिक्वेस्ट करके इसको बढ़ाया था। तो वो लोग नहीं जानते, सोचता है कि आदिवासी उसका बदौलत आप लोग जी रहा है। ऐसा नहीं है, हम सब आपका चाय बगान का मालिक लोग भी आपका बदौलत हम लोग जीता है। आप काम करेगा तभी हमको खाना मिलेगा, आप काम नहीं करेगा हमको खाना नहीं मिलेगा। मैं तो मरेगा, मेरा बीवी बच्चा भी मरेगा। इसलिए आप सबका मैंने प्यार देखा है, हम खोना नहीं चाहता आप सबका प्यार को। एक बार आपने मुझे प्यार करके यहाँ का एमएलए बनाया था, आजकल एमएलए बोलता है, पहले इसको एमएलए को राजा बोलता था ना, आजकल एमएलए बोलता है। तो आप समझिए आपका कितना पावर है। जब आप मिलेगा राजा बना सकता है, आप गुस्सा होगा उसको
फेंक सकता है। मैं यहाँ जीता जागता खड़ा हूँ, तो इसलिए मैं आज आपको मैं पॉलिटिक्स बात नहीं करूँगा। मेरा इतना ही रिक्वेस्ट है, आपका दिल में जैसे आप हमको प्यार किया था ऐसे हमेशा प्यार कीजिए। आपका दिल से हमको मत निकलिए। आपने कुछ दिन निकल दिया, ये 4 साल में हम बहुत दुख किया। जो लोग हमको एमएलए साहब बोलता था वो बोलना छोड़ दिया, लेकिन आप बोलना शुरू करें। अभी आप हमको प्यार करना शुरू किया तो लोग अभी फिर हमको पूछने लगा है, अरे नी कामिल साहब तो अभी हो गया। आदिवासी लोग उसको प्यार करने लगा है, आदिवासी उसका पीछे में है। आपने मुझे थोड़ा सा प्यार दिखाया, वो लोग अभी हमको डरने लगा है। ये आज एक नमूना था। मैं यहाँ भाषण देने नहीं आया था, चीफ गेस्ट भी बनकर नहीं आ रहा था, ऐसे ही आपका बीच में आ रहा था आपको मिलने के लिए बहुत दिन का बाद। क्योंकि मैं दे होगा तो आप लोग एक साथ बैठेगा, एक साथ आएगा तो होगा ना, मिलेगा, सबको एक साथ मिल सकेगा। तो घर घर में जाने से तो हमको साल भर लग जाएगा मिलने के लिए। तो इसलिए मैं भी आपको सिर्फ मिलने ही आया था, लेकिन काल से सुना है वो लोग का नींद नहीं है। तो जो भी हो, आपको ये जानना चाहिए कि आदिवासी आप लोग मिलने से कितना पावरफुल है, आप क्या कर सकता है आपका ताकत को। हमने 2014 में थोड़ा सा आपको हम बताया था आपका क्या ताकत है। पहले हम आने से पहले भी आपका यहाँ में एमएलए था, है कि नहीं ना? तो उस समय में आप कैसे था? आपने मुझे एमएलए बनाया, वो 5 साल में आप कैसे था? मैं खुद बोलूंगा तो बोलेगा, लोग बोलेगा ज्यादा बोलता है, पॉलिटिक्स करता है। ऐसा नहीं है। पॉलिटिक्स तो घर पति पत्नी में भी होता है, क्योंकि पत्नी का कोई कपड़ा खरीदने का दिल होता है, पति का पास पैसा नहीं, उनसे क्या बोलता है, होगा नेक्स्ट महीना खरीदेगा। नेक्स्ट महीना को तो मिलता नहीं, फिर बोलेगा नेक्स्ट महीना। अरे हम तुमको प्यार करता है ना, पुछलाता है ना। यही तो पॉलिटिक्स है। पॉलिटिक्स खराब चीज नहीं है। अपना भी बच्चा भी 2 बच्चा होगा तो एक को अच्छा लॉन्ग पेंट खरीदेगा, एक को साथ खरीदेगा। अगला वाला बोलेगा सर पापा उसका अच्छा ज्यादा अच्छा है, फिर उसको भी पॉलिटिक्स करना पड़ता है। नहीं उसका इतना ठीक नहीं, तुम्हारा अच्छा है, ऐसे पुछलाना पड़ता है। आप लोग ऐसे करता ना, नहीं करता, हम तो करता है। क्योंकि मेरा 7 बच्चा है, 7 बच्चा को पुछलाने में सुबह से रात तक पुछलाने में मेरा चला जाता है दिन भर। आप लोग का तो ऐसे 7 बच्चा तो नहीं होगा, ज्यादा 2 या 3 बच्चा होगा। तो 7 बच्चा हमको अगर एक दिन लगता है तो आप लोग को 3 को पुछलाने में 1 घंटा तो लगेगा। लेकिन आदिवासी लोग तो डिमांड तो नहीं करता, बच्चा भी डिमांड नहीं करता है, इसलिए शायद आप लोग नहीं पुछलाता होगा। लेकिन हम तो पुछलाता है। हमारा बच्चा लोग तो सोते रहता है ना, काम नहीं करता है, तो उसको पुछलाना पड़ता है। अगला बार आपको पलना देगा। तो इसको लोग पॉलिटिक्स बोलता है, क्योंकि आप लोग मिल जाएगा तो गवर्नमेंट आपका होगा, तो उसको आदमी लोग पॉलिटिक्स बोलता है। तो पॉलिटिक्स खराब चीज नहीं, पॉलिटिक्स अच्छा चीज है। पॉलिटिक्स का दूसरा नाम प्यार है। हम लोग मिलेगा तो सब कुछ होगा, नहीं मिलेगा तो कुछ भी नहीं होगा, है कि नहीं? तो इसलिए शायद ज्यादा समय हो गया होगा, क्योंकि मैं आपका एमएलए था, अभी भी आपका एमएलए हूँ, लेकिन एमएलए का साथ में एक्स लग गया। 2014 में अगर आप लोग प्यार करेगा तो वो एक्स हट जाएगा, तो एमएलए सिर्फ रह जाएगा। तो इसलिए आज इतना में मैं समाप्त करूंगा। जाने से पहले ये मेरा यही एक है, मैं आपसे दूर तो था, लेकिन हमेशा हम लोग परिवार आपके लिए हम लोग प्रार्थना करता था और करते रहेगा आपका अच्छा के लिए। मैं आपको वादा करता हूँ, जब तक हम ये संसार में रहेगा, भले आप मुझे प्यार करो या नहीं करो, मैं हमेशा आपका पीछे में खड़ा रहूंगा। स्पेशली आदिवासी दाइन गोरदुमसा में जितना है आपका पीछे में खड़ा रहूंगा। मेरा पत्नी को भी मैं बताया, मेरा बेटा लोग को भी बताया, आपका पिताजी को, आपका पति को राजा यही लोग ने बनाया। तो इसलिए दिल से आदिवासी को प्यार करने के लिए मैंने बोला है। तो 4-5 साल में जब भी मैं आपका एमएलए था, लेक्चर देता था, हमारा सिंपो समाज को हम मेरा सिर पे रखता था, क्योंकि ये मिट्टी यहाँ सबसे पहले सिंपो समाज लोग, सिंपो का राजा लोग आके बैठा था, आपको हमको आने दिया। तो इसलिए माँ को तो इज्जत करना पड़ता है। तो पॉलिटिकली आजकल क्या है, डेमोक्रेसी है। आदमी जहाँ ज़्यादा होगा, ज़्यादा लोग जो सोचेगा वो गवर्नमेंट हो जाता है। तो अभी आदिवासी तो मालिक है, तो इसलिए आपको भी नमस्कार करता हूँ, आपका बीच में हमको रहने देना है। तो इसलिए अभी मैं यहाँ जितना भी डांस किया है उन सबको भी बधाई देता हूँ। जितना बेटी लोग है उन सब के लिए कितना दिन था उमा मालूम नहीं है, जो भी हो कम बेसी हो, मैडम बोला है उसका तरफ से 25,000 देगा, तो मैडम से आप लेके
कल्चर लोग को बात कर दीजिए। और ये जितना भी हम लोग का आदिवासी बेटी लोग हम सब का नाम को रखा है, फुटबॉल जीत के आया है, तो वो लोग 50,000 जीत के आया। 50,000 तो मेरा पास नहीं है, 25,000 मेरा तरफ से देगा। डांस पार्टी को मैडम का तरफ से 25,000 देगा। वो जो बेटी लोग जो फुटबॉल जीत के आया है, इस बार चांगलांग डिस्ट्रिक्ट में जीता है, अगला बार अरुणाचल में जीतना है कि नहीं ना? जीतना है कि नहीं जीतना है? जीतना है ना? तब तो उसलिए जीतने के लिए हम 25,000 देगा। अगला बार अरुणाचल में जीतेगा तो 1 लाख देगा। इसलिए आप लोग सब उन के लिए प्रार्थना करो, अरुणाचल में जीतना है, आदिवासी का नाम होना है। लड़का नहीं सका तो लड़की ही सही जीतना चाहिए। तो इसलिए अभी जितना भी आदिवासी लड़का लोग है, ये आपके लिए बहुत क्वेश्चन मार्क आता है। लड़की जीत रहा है तो लड़का क्यों पीछे रहेगा? आगे नहीं ना? तो अभी वो शिलोंग में होता है, शिलोंग मेघालय में, वो शादी होने से लड़का लोग पत्नी का घर में जाता है। तो ये आदिवासी बोरदुमसा में भी शायद ऐसे होगा नहीं। आप लोग अगर ज्यादा नहीं अच्छा से नहीं सोचेगा तो पत्नी के घर में शादी जाना पड़ेगा। ऐसे होगा क्या? आप चलने देगा ऐसे? नहीं तो मेरा भाई लोग, आदिवासी भाई लोग, आप लोग भी खेलो। खेल खराब चीज नहीं है, खेल आपको बहुत खराब चीज से बचाएगा। खाली दिमाग होगा ना तो भूत घुसता है, बोलता है ना, पर पिताजी लोग बोलता है। तो इसलिए आपका दिमाग को अच्छा रखने के लिए खेल खेलना है। बहुत सारे लोग क्या क्या करता है, शराब पीता है, सिगरेट पीता है, क्या क्या करता है। तो आप खेल खेलने से उसको आपका वो शैतान आपका सामने में नहीं आएगा, क्योंकि एक जोश होता है ना, हमको जीतना है कि नहीं ना? तो लड़का लोग भी अगला बार चलो देर ही सही, नेक्स्ट मे डे में हंगपंग दादा का तो होते रहता है, हर साल होगा। लड़का भी जीत चांगलांग डिस्ट्रिक्ट में जीत के आना है, हम 1 लाख रुपए देगा लड़का लोग को। यूथ प्रेसिडेंट जेम्स और ये सामुएल कहाँ गया? दोनों सामुएल कहाँ है? ये तुम दोनों का रेस्पॉन्सिबिलिटी है। इतना माँ पिताजी का बीच में हम लोग तुम दोनों को रेस्पॉन्सिबिलिटी दे रहा है। इस बार लड़की बेटी लोग लेके आया तो नेक्स्ट बार में बेटा भी आना है ना जेम्स? तो इसके लिए जो भी आप खेलते समय में कुछ प्रॉब्लम होने से हम मदद करेगा। तो 1 लाख रुपया तो हम पे कर दिया, नहीं तो नहीं हारे। आप लोग हार जाने से हमको 1 लाख रुपया देना है। जेम्स और सामुएल एकदम बाजी करके करेगा, नहीं तो मजा नहीं आएगा, है कि नहीं ना? तो इसलिए हम लोग सब मिल के आने वाला दिन में जो भी जीने के लिए, खाने के लिए तकलीफ तो होता है कि नहीं ना? तकलीफ नहीं होगा तो कोई प्रभु को प्यार नहीं करेगा, भगवान को कोई याद नहीं करेगा। जब भी बच्चा भी अगर तकलीफ नहीं आने से माँ पिताजी को याद नहीं करता है। बच्चा आपका भी बच्चा है, शायद एक ही होगा। जब बच्चा लोग को तकलीफ होगा तो बच्चा का मुंह से सबसे पहले क्या निकलता है? हाँ, सुनाई नहीं दिया? माँ। ठीक, पापा बोलकर नहीं निकलता है। पापा तो पैदा करके कहाँ कहाँ घूमता, माँ ही पता पेट में रख। तो जब तकलीफ होता है तो भी माँ को याद आता है बच्चा भी, है कि नहीं ना? तो इसलिए आदमी का लाइफ में तकलीफ होना बहुत ही जरूरी है। हम लोग नहीं जानते तकलीफ को दुख होता है। तकलीफ नहीं होगा तो आप भगवान को याद नहीं करेगा, माता पिता को भी याद नहीं करेगा। इसलिए तकलीफ होना ये लाइफ में बहुत अच्छा चीज होता है। तो उतना बोलने के बाद में फिर से मैं आपको धन्यवाद देता हूँ, आपने मुझे याद किया है। और ये मैं आपके लिए इस बार तो कुछ लेके नहीं आया, हम सोचा सब के लिए कैसे करेगा सोच के मोलन भाई हम लोग डिस्कस करके स्पोर्टिंग तरह बना के लेके आया है। तो अभी यहाँ का ऑर्गेनाइजिंग कमेटी आज का मीटिंग का मे डे का कौन है? चेयरमैन आप आइए और प्रेसिडेंट दोनों ना। हाँ उधर। तो ये मैं बना के लेके आया हूँ, अभी 3-4 हजार लेके आया, जितना भी है आप बात दीजिए। अगर नहीं होगा कितना होगा आप मोलन को रिपोर्ट के बना रहा है, रास्ता में है, आ जाएगा। थोड़ा देखिए, ये बनाया है। ये इसलिए बनाया है, आपका दिल से, हम पहले बोला आपका दिल से हमको निकलने नहीं देगा। हम जबरदस्ती करके घुसते रहेगा।
हाँ, होगा तो कमिटी बांटेगा, है कि नहीं ना। तो अगर मेरा बोलने में थोड़ा सा गड़बड़ हो गया या आपको दुख भी लगा है तो माफ कर दो, आदमी है, गलती होता है। और आपने मुझे, हम जैसे बताए, एक बार तो आप हमको एमएलए बनाया था, उस समय में भी अगर मेरा काम में आपको किसी को भी दुख तकलीफ दिया है तो हम माफ़ी मांगता है, आप हमको क्षमा कीजिए। क्योंकि उस समय में मैं भी नया था, आप लोग को भी पहचान में नहीं आया। उस समय में तो मेरा सामने उमा भी आता था, उमा को भी सुबह को देखने से शाम को भूल जाता था, क्योंकि आदिवासी का सब चेहरा मिलता है ना, सब लाल लाल है तो पहचान में नहीं आता है। लड़की को तो अभी तक हम नहीं पहचानते हैं, आदिवासी का लड़की लोगों ने सब एक ही जैसे है माना। तो इसलिए चलो, दिमाग से निकल गया, जो भी हो आपका दिल से हमको नहीं निकालना, इतना मैं कह के आपका साथ अभी आज तो है। मैं खाना खाने के लिए आया था, अली कहाँ गया? अली को भी हम बोला है, दिल्ली से टेलीफोन किया है, अली अली खाना का इंचार्ज है बोला है। तो अली हम बोला, अली हम उधर में आएगा तो कुछ भी नहीं करेगा, बात भी नहीं करेगा, सिर्फ खाना खाने आएगा, आप हमको खाना खिलाना है। तो अभी हम आप लोग भी भूख लग गया होगा, तो फिर से मैं अगर मुझसे कमी गति हो गया, गलती हो गया, एमएलए समय में गलती भी हो गया तो माफ़ी चाहता हूँ। धन्यवाद।